हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरीके से आप ब्लो मोल्ड का रफिंग और सेमी फिनिश का टूल पाथ बनाते हैं। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे आप इसका फिनिश का टूल पाथ बनाओगे, वो भी 4 एक्सिस के अंदर। ओके, तो 4 एक्सिस में अभी हम लोग काम करेंगे। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि मुझे यहाँ पर एक सरफेस बनानी पड़ेगी जिसके ऊपर मैं प्रोग्राम बनाऊँगा। तो ये एक मेथड है जिस मेथड से आप 4 एक्सिस का टूल पाथ बना सकते हो। तो उसके लिए मैं यहाँ पे ये फेस पे एक स्केच लूँगा और उसकी जो एज है उसको मैं स्केच के अंदर कन्वर्ट कर लूँगा, कन्वर्ट एंटिटीज़ की मदद से, राइट। और यहाँ से मैं इसको सरफेस बनाऊँगा और जो भी जहाँ तक मुझे मशीनिंग करना है, फॉर एग्जांपल जितने रेड पोर्शन है वहाँ तक मुझे मशीनिंग करना है, तो मैं वो सरफेस को वहाँ तक उसको मैं एक्सपांड कर दूँगा लाइक दिस। तो मैंने यहाँ पर एक सरफेस बना ली, राइट। अभी है कि मुझे उस सरफेस के ऊपर प्रोग्रामिंग करना है, तो मैं यहाँ से इसको हाइड कर दूंगा फिलहाल। तो ये आपको सरफेस दिखेगी। ओके, यहाँ पे अगर आप मॉडल को ध्यान से देखोगे तो नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है टेक्स्ट, दैट इज CAD CAMER। तो ये तो ये हमारा 3 एक्सिस में हो जाएगा। इसके लिए हमको 4 एक्सिस करने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल हम लोग 4 एक्सिस का प्रोग्राम बना रहे हैं, तो मुझे इस चीज़ को अवॉइड करना पड़ेगा ताकि मेरी जो कटर है वो इसके अंदर ना जाए, क्योंकि इसका प्रोग्राम हम अलग से बनाएंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, अगर मैं यहाँ पर ये फेस पे एक स्केच लूँगा और ये जो एंटिटी है मैं इसको मैं स्केच में कन्वर्ट करके यहाँ से भी मैं एक सरफेस बना लूँगा, राइट। जो सरफेस मेरी होगी अप टू वर्टेक्स, मैं उसको यहाँ तक खींच लेता हूँ। तो इससे क्या होगा कि जो मेरा एरिया था वो पैक हो जाएगा और वहाँ पे वो टूल पाथ नहीं जाएगा। इसको आप यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं, क्योंकि मेरी जो भी सरफेस इस रेड कलर की है उसको मुझे मशीनिंग करना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे अपीयरेंस में जाके इसको कलर दे सकता हूँ, राइट, ताकि ये जो है वो रेड कलर का हो जाए और मुझे वही सरफेस इस पर खाली प्रोग्रामिंग करना है। ओके, अभी मैं यहाँ से जाऊँगा और मॉडल को आप चाहो तो उसको शो कर सकते हैं लाइक दिस। और अभी हम लोग यहाँ पे मशीन में 4 एक्सिस मशीन सिलेक्ट करेंगे। मैं बोल देता हूँ 4 एक्सिस मशीन। ओके, सेटअप में जाके हम लोग डिफाइन करेंगे। तो डिफाइन में मैं बोल देता हूँ पार्ट बाउंडिंग स्टॉक, मतलब कि ये जो है ये मेरा रहेगा। तो इसके अंदर आप एक्स एक्सिस डिफाइन करोगे टुवर्ड्स रोटरी, जेड एक्सिस जो है वो ऊपर की साइड रहेगी और वाई एक्सिस है वो ऑपरेटर साइड रहेगी। जेड एक्सिस को हम ऊपर कर देंगे, वाई को रिवर्स। तो ये हमारा यहाँ पे एक्स वाई जेड डिफाइन हो गया। एक्स एक्सिस जो है वो ऑलवेज आपकी टुवर्ड्स रोटरी रहनी चाहिए और रोटरी एक्सिस में हम लोग दिखा देंगे कि एक्स एक्सिस जो है वो हमारी रोटरी एक्सिस है। उतना करने के बाद मैं ये सॉलिड मॉडल को हाइड करता हूँ और ये सरफेस को भी मैं हाइड करता हूँ। अभी हम लोग यहाँ पे एक मेल पार्ट सेटअप बनाएंगे। ओके, और उसके अंदर मैं मल्टी सरफेस फीचर सिलेक्ट करूँगा कि ये सरफेस, यहाँ पे आप उसका नॉर्मल पोजीशन देख सकते हो कि एरो ऊपर की साइड है, दैट इज़ गुड। अगर नीचे की साइड है तो यहाँ से आप उसको रिवर्स कर सकते हो। ओके, तो मैंने ये एक सरफेस बनाया मल्टी सरफेस फीचर के ऊपर। अभी मैं लूँगा कि मल्टी एक्सिस टूल पाथ और यहाँ पर मैं 10 का बॉल या तो मैं 6 का बॉल ले लेता हूँ, बॉल नोज कटर। तो इस तरीके से आप टूल सेलेक्ट कर सकते हो कौन से टूल से आपको मशीनिंग करना है। मैं यहाँ पे उसको 6 mm का बॉल नोज कटर ले लेता हूँ। पे हम डाल देंगे, पैटर्न में हम डाल देंगे स्लाइस और एंगल 90 और -90। पैटर्न हम लोग उसको जिगजैग रखेंगे। स्टेप और मैं फ़िलहाल 0.5 रखता हूँ। एंट्री ट्रैक में जाके हम बोलेंगे लीडिंग में कुछ नहीं, और प्लेन इन जेड जो लीड आउट है उसको मैं बोल देता हूँ 150 mm। तो वो हमने यहाँ पे डिफाइन कर लिया। फीड लेंथ हम बोल देंगे 2 mm। लिंक्स के अंदर हम लोग उसको बोलेंगे फॉलो सरफेस, कि जो हमारी सरफेस है उसको फॉलो करें। एक्सिस कंट्रोल में हम बोलेंगे कि जो रोटेट है वो अराउंड 4 एक्सिस होगा और रोटेट अबाउट एक्स एक्सिस होगा, राइट। तो वो आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हो कि लीड एंगल भी आप डाल सकते हो। उसके बाद आप बोलोगे प्रीव्यू,
प्रीव्यू करने पे आपको टूल पाथ मिलेगा जनरेट होने के बाद। ये आप देख सकते हो कि आपका टूल पाथ बन गया। यहाँ से आप उसको सिमुलेशन भी वेरीफाई करवा सकते हो कि किस तरीके से टूल पाथ चलेगा। जो कि आपकी सरफेस है वो सरफेस पे आपका प्रोग्राम रहेगा। फिनिशिंग में जाके आप इसको टॉलरेंस थोड़ा टाइट कर सकते हो। कॉम्पैक्ट डेविएशन 0.1 चाहिए, राइट, चेन टॉलरेंस 0.1 चाहिए, तो आपका टूल पाथ जनरेट होगा। अभी हम क्या करेंगे कि टूल पाथ जनरेट होने के बाद यहाँ पे जो हमारी एक सरफेस थी और यहाँ पे जो हमारे पास मॉडल था उसको हम लोग शो करेंगे। यहाँ पर जाके मैं वो सरफेस को भी शो कर देता हूँ। अभी मैं यहाँ पे एक और मल्टी सरफेस फीचर बनाऊंगा, राइट, और इस बार मैं इसको बोलूँगा कि फेसेस विद द हेल्प ऑफ कलर। जितने भी रेड कलर के फेसेस है वो सारे मुझे सिलेक्ट करने हैं और उसको हम लोग डिफाइन करेंगे एज एन अवॉइड फीचर। ठीक है, क्यों इसको हम लोग एज एन अवॉइड फीचर डिफाइन करेंगे? ताकि जब मैं टूल पाथ बनाऊँगा तो वो टूल पाथ को मैं अभी तो मैंने जो सरफेस बनाई थी उसके ऊपर प्रोग्राम बनाया था, अभी इसको मैं गाउचिंग करवाऊँगा। मुझे इसको गाउच चेक करवाना है फ्लूट, नॉन कटिंग, शेंक, सबको अदर सरफेसेस, मतलब कि हमने जो ये सरफेस बनाया था एवॉइड, जो रेड कलर का था, राइट, उसको मुझे एवॉइड करवाना है। और अगर वो गाउच होता है तो क्या होना चाहिए, तो कि वो रिट्रैक्ट हो जाना चाहिए अलोंग टूल एक्सिस। तो मेरा जो टूल पाथ था जो वो एक प्लेनर सरफेस के ऊपर चल रहा था, उसकी जगह पे अभी जो मेरा टूल पाथ है वो टूल पाथ मेरा चलेगा, ये जो भी मेरी रेड कलर की जो मॉडल की जो प्रोफाइल है ब्लो मोल्ड की, उसके रेफरेंस में मेरा टूल पाथ बनेगा। विद इन फ्यू सेकेंड्स आपका जो टूल पाथ है वो अपडेट हो जाएगा और आप देख पाओगे कि कैसे आपका टूल पाथ बनता है। आपका टूल पाथ जाकर बनकर रेडी हो गया। अच्छा, इसको अभी हम लोग क्या करेंगे, तो है कि मुझे ये सरफेस जो है इसको भी अवॉइड करना है। तो यहाँ पर मैं इसको मल्टी सरफेस फीचर में अगेन अवॉइड फीचर बनाऊंगा। तो ये और ये फेसेस जो है मुझे उसको अवॉइड करना है। उसके साथ साथ मुझे इसका जो टिल्टिंग हो रहा है, मतलब जो रोटरी मेरा घूम रहा है, उसको भी मुझे कंस्ट्रेन करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ से मैं एक प्लेन ले लूँगा, कुछ 50 mm या 100 mm, 80 mm ले लूँगा और यहाँ पर मैं लाइन ड्रॉ करूँगा। जो मैंने प्लेन बनाया है तो वो क्या करेगा कि वो जो लाइन ड्रॉ करी है उसके रेफरेंस में मेरा जो कटर है वो चलेगा, ताकि वो ज़्यादा इधर उधर ना हो। मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर दी। अभी हम जाएंगे प्रोग्राम के अंदर, उसको एडिट करेंगे। सबसे पहले तो हमने जो दूसरा एक जो अवॉइड फीचर बनाया था उसको हम लोग गाउचिंग में चेक करवाएंगे। तो हम लोग यहाँ से चले जाएंगे ग्रुप 2, यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे मैं बोलूँगा कि मुझे इसको गाउचिंग करवाना है सेकंड सरफेस से। और यहाँ पे गाउचिंग करवाने के बाद इसको मैं बोलूँगा कि रिमूव गाउट पोजीशन, राइट, मतलब कि मुझे वहाँ पे नहीं चाहिए टूल पाथ। अभी मैं यहाँ से जाऊँगा एक्सिस कंट्रोल में और इसको मैं बोलूँगा कि जो टिल्ट होना चाहिए वो होना चाहिए थ्रू कर्व, राइट। तो यहाँ पे जाके हम लोग उसको जो स्केच है वो स्केच सिलेक्ट कर लेंगे जो हमने लाइन ड्रॉ करी थी, ओके। और इसको अभी हम लोग, राइट, तो आपका जो टूल पाथ है वो यहाँ पे अभी जनरेट हो जाएगा। आपका जो प्रोसेस है वो चल रहा है। आप चाहो तो वो जो सरफेस थी जिस पे हमने पहले टूल पाथ बनाया था बड़ी वाली, उसको हाइड कर देंगे ताकि ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो। तो ये आप देख सकते हो कि आपका टूल पाथ रेडी हो गया। इसको आप स्टेप में चेक कर सकते हो। तो आप देख सकते हो कि
जो भी आपका 4 एक्सिस का टूलपाथ है वो इस तरीके से वर्क करेगा। राइट, हमने जिगजैग पैटर्न रखा है तो वही का वही से वो स्टेप और लेके आगे बढ़ेगा। ये क्या होगा, आपका 0 लेवल पे पूरा यहाँ से आपका मशीनिंग हो जाएगा। यहाँ पे तो हमने लाइन दिया है, तो अगर मैं उसको आपको होल्डर दिखाऊं तो वो होल्डर का जो पॉइंट है वो लाइन के रेफरेंस में ही रहेगा। तो इसको मैं नॉर्मल करता हूँ लाइक दिस। तो ये देखिए, ये जो हमने लाइन ड्रॉ किया था उसके रेफरेंस में ही वो यहाँ पे वर्क करेगा। और आपकी जो प्रोफाइल होगी वो प्रोफाइल आप यहाँ पे 4 एक्सिस में बना सकते हैं। इतना होने के बाद अभी हम कहते हमने पहले जो रफिंग किया था, सेमी फिनिश किया था, ये हमने फिनिश का टूलपाथ बनाया। अभी फिनिशिंग होने के बाद अभी मुझे जो मेरा टेक्स्ट है उसको फिनिश करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से मैं एक स्केच लेता हूँ और ये स्केच को मैं हाइड कर दूँगा, इसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ से मैं बाउंड्री के लिए एक स्केच बनाता हूँ। मैं इसको बोलता हूँ कि या तो हम लोग इसको कन्वर्ट एंटिटीज कर लेते हैं, सिलेक्ट चेंज। तो हमको यही इजी पड़ेगा और सीधा यहाँ से एक रेक्टेंगल ले लेते हैं और उसको बना दिया। ओके, तो मैंने यहाँ पे बाउंड्री के लिए एक रेक्टेंगल बना दिया। अभी मैं यहाँ से मल्टी सरफेस फीचर बनाऊंगा अगेन, जिसमें मैं सारे सरफेसेस सिलेक्ट कर लूँगा। तो जो भी ये सरफेसेस है वो सारे सरफेस आ जाएगी। और उसके अंदर हम लोग सीधा बॉल नोज से फिनिश का टूलपाथ बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादा गैप नहीं है वहाँ पे। तो स्टेप और कम रख के हम लोग वहाँ पे उसको प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, इससे फिनिशिंग भी बेटर आएगा। तो मैंने यहाँ पे एक मल्टी सरफेस फीचर बना दिया और अभी उसको मैं बोलूँगा कि मुझे कांस्टेंट स्टेप ओवर, जो कि हमारे 3 एक्सिस में फिनिशिंग स्ट्रेटजी है, उससे मुझे एक टूलपाथ बनाना है। और बॉल नोज कटर हम लोग सिलेक्ट करेंगे और मैं बोलता हूँ कि मेरे पास 2 mm का हो तो पहले 2 का फ्लैट चला सकते हो सेम टूलपाथ में, उसके बाद आप 2 का बॉल नोज चला सकते हो। अभी फ़िलहाल मैं 0.3 का स्टेप ओवर लेता हूँ। आप सेट कर दोगे स्टॉक ऑन सेम, हम लोग बोलेंगे कंटेन एरिया और जो स्केच हमने बनाया था वो स्केच बना के ओके, और इसको मैं बोलूँगा जनरेट टूलपाथ। तो पहले हमने एरिया क्लियरेंस में रफिंग का टूलपाथ बनाया था, फिर उसी एरिया क्लियरेंस से हमने रेस्ट मशीनिंग का टूलपाथ बनाया। राइट, उसके बाद हमने जेड लेवल में सेमी फिनिश बनाया। उतना 3 एक्सिस में करने के बाद हमने उसको फिनिश किया 4 एक्सिस में। 4 एक्सिस में उसको हमने फिनिशिंग किया। फिनिशिंग करने के बाद अभी जो लास्ट हमारा बचा है यहाँ पे, जो कि हमारे टेक्स्ट है, तो वो टेक्स्ट को भी हम लोग 3 एक्सिस में मशीनिंग करेंगे। और उसका टूलपाथ जो है ऑलमोस्ट बन के रेडी हो चुका है। ये रहा। अब चाहो तो इसका वेरिफिकेशन देख सकते हो, तो इसको मैं डायरेक्ट बोलता हूँ सिमुलेट। उसको सिमुलेशन हम लोग एक बार चेक कर लेंगे, तो जिससे आपके जो डाउट्स है वो सॉल्व हो जाएंगे। इसको मैं फोर्थ एक्सिस वाला टूलपाथ को हाइड करता हूँ और इसको मैं बोलता हूँ सिमुलेट। इसको टर्बो मोड में ले लेंगे ताकि जो सिमुलेशन है वो जल्दी हो जाए। तो आप देख सकते हो कि जो मैं टूलपाथ बनाया था, फिलहाल तो हमने 0.3 का स्टेप और रखा है, तो 0.3 के हिसाब से 2 mm की कटर से आपको वो पूरा मशीनिंग करके
दे देगा लाइक दिस। तो इस तरीके से आप अपना जो भी ब्लो मोल्ड के जो भी जितने भी प्रोग्राम्स हैं, रफिंग, सेमी फिनिश, फिनिश, आपको 4 एक्सिस में चलाना है, तो आप डिज़ायर्ड प्रोफाइल, आप डिज़ायर्ड फिनिशिंग कैमवर्क्स के अंदर अचीव कर सकते हो। काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, काफ़ी सारे पैरामीटर्स हैं जिससे आप अपना फिनिशिंग को कंट्रोल कर सकते हो। जहाँ पे आपको चलाना है खाली उसका ही टूल आप बनाओगे, तो जिससे आपका साइकिल टाइम भी कम आएगा, अननेसेसरी मूव्स नहीं रहेंगे टूल पाथ में। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो कैमवर्क्स के अंदर। आई होप कि ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको मैन्युफैक्चरिंग के रिलेटेड में काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। ऐसे ही और वीडियोस हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे ताकि आपके जो भी डाउट्स या क्वेरीज हो वो रिजॉल्व होती रहे। थैंक यू। Close till I get up. Time is barely on our side.